गाइस, किसी ने नहीं सोचा था कि सैमसंग अपने नए Z Fold 7 के अंदर ऐसे चेंजेस लाएगा। आप खुद देखो, एक पेंसिल के मुकाबले ये फोन कितना स्लिम कर दिया है। चलो, ये तो मैंने आपको अनफोल्डेड दिखाया है, मैं फोल्ड करके दिखाता हूँ। इस नए Z Fold 7 की जो थिकनेस है वो S25 Ultra जितनी ही लग रही है यार। इन शॉर्ट, सैमसंग ने एक नॉर्मल फोन की फीलिंग दे दी है एक फोल्डिंग फोन को। इनफैक्ट कवर डिस्प्ले और इनर डिस्प्ले दोनों का स्क्रीन साइज बढ़ा दिया है 6.5 इंच और 8 इंच।